अमरीका में शदीद बर्फानी तूफान जारी है। मुख्तलिफ वाक़यात में हलाक अफराद की तादाद 38 हो गई है। सिर्फ न्यूयॉर्क में 10 अमवात रिपोर्ट हुई हैं। सर्दी की शिद्दत 1 फरवरी तक बरकरार रहने का इम्कान है। 20 करोड़ अफराद के लिए वार्निंग जारी। 2 रोज़ में 16,000 से ज़ायद परवाज़ें मनसूख। 5.5 लाख से ज़ायद सारफीन बिजली से महरूम। वाशिंगटन DC में हर तरफ बर्फ ही बर्फ है। वफाकी दफातर मंगल को भी बंद रहे। कनाडा में भी शदीद बर्फबारी जारी है। टोरंटो और ओंटारियो के जनूबी इलाके बर्फ से ढक गए हैं। स्कूल बंद, हज़ारों परवाज़ें मनसूख। शहरियों को घरों में रहने की हिदायत की गई है।